अस्सलामुअलैकुम। जी हम आपको आज अपने ब्रीडर फिशर का पेयर दिखाते हैं। ये जी हमारा ब्रीडर फिशर का पेयर है। ब्लैक मास्क की फीमेल है और फिशर का मेल है। ये जी ये देखें, ये पेयर है। इसने ये इसका बाहर बॉक्स लगा हुआ है। ये बॉक्स के अंदर इसके बच्चे निकले होंगे, आपको बच्चे भी दिखाते हैं। ये देखें जी, वो पीछे दो बच्चे निकले हुए हैं। ये फिशर के बच्चे हैं। इसी पेयर के ये सारे बच्चे निकले हुए हैं। ये एक पेयर के तकरीबन 5 बच्चे एक दफ़ा निकाले हैं इसने। 3 बच्चे एक दफ़ा निकाले हैं, 3 बच्चे एक दफ़ा निकाले हैं। ये सारे उसी पेयर के ब्लैक मास्क और फिशर के ये सारे बच्चे हैं। अच्छा जी, ये हमारा पास है जी अल्बिनो, वाइट अल्बिनो है। इधर से आपको सही नज़र आएगा। ये देखें, इसमें ब्लू मास्क है, इसमें पीच फेस है। ये ब्लू मास्क की एक फ़ीमेल है। ये फ़ीमेल लगी हुई है जी पीच फेस के साथ। इसने अंडे दिए हुए हैं। ये देखें जी, ये ब्लू मास्क ने अंडे दिए हुए हैं। ब्लू मास्क की फ़ीमेल है और पीच फेस का मेल है। ये पेयर लगा हुआ है, इसने अंडे दिए हुए हैं।